तो मैं ये अपना सस्ता हेयर ड्रायर में अपना बाल सुखा रही हूँ। मुझे स्कूल जाना है तो मैं आपसे मिलती हूँ खाने के बाद। ओके बाय। हेयर जो है सूख गया है तो मैं आपसे कुछ बात कहना चाहती हूँ कि मेरा कोई ब्लॉग नहीं आएगा कुछ दिन तक। तो ये मेरा लास्ट ब्लॉग होगा। स्कूल जाएंगे तो मम्मी मेरे लिए रोटी बना रही है गाइस लंच में, और है सत्तू, जहाँ मोमोज की चटनी, यही के साथ मैं खाऊंगी। ओके मैं तो मज़ा आएगा गाइस। गाइस कुछ दिन से लाइक वाइक नहीं आ रहा है, प्लीज़ लाइक करिए। अगर इस वीडियो पे 10K हो गया तब मैं अपनी मम्मी का फेस रिवील करूँगी। और वो मेरी मम्मी नहीं है, मैं अपनी गाइस अगर इसमें 10K हो गया ये वीडियो पे लाइक तो मैं अपनी दादी का फेस रिवील करूँगी। ओके इसलिए लाइक करें। तो मैं अपनी दादी का फेस रिवील करूँगी। तो मम्मी पोनी टेल कर दी। तो गाइस मेरी मम्मी अभी मेरे को पोनी टेल करेगी। मिलते हैं आपसे पोनी टेल करने के बाद। ओके बाय। आज का ब्लॉग यहाँ पर ख़त्म हुआ तो ओके बाय। पोनी टेल नहीं करूँगी।